कुछ लोग अपने घर में टाइगर्स को पालना पसंद करते हैं, पर क्या आप जानते हैं कि एक टाइगर को पालने में कितना पैसा खर्च होता है? तो देखो, टाइगर को पालना सिर्फ महंगा ही नहीं बल्कि जानलेवा भी हो सकता है। एक टाइगर खरीदने में ही 40 लाख तक लग सकते हैं और इसे हर दिन 10 से 15 किलो मीट चाहिए, यानी महीने का सिर्फ खाने का खर्चा 2 लाख तक जा सकता है। सिक्योरिटी, मेडिकल और बाकी के खर्चे जोड़े तो साल भर में 50 लाख से भी ज्यादा लग सकते हैं। अब सोचो, इतना खर्चा करके भी क्या टाइगर आपका वफादार रहेगा? भले ही वो आपको पहचानने लगे, पर वो है तो जंगली जानवर ही, जो किसी भी पल आप पर हमला कर सकता है। वैसे अगर आपको मौका मिले तो क्या आप टाइगर पालना चाहेंगे?